पत्नी ने अपने पति के सोते समय उसका सूजन वाला टॉन्सिल काट दिया क्योंकि हाल ही में उसका टॉन्सिल लाल और सूज गया था। इस वजह से पति को नींद में बहुत खर्राटे आते थे, जिससे पत्नी कई रातों से सो नहीं पा रही थी। थक हार कर उसने सूजा हुआ टॉन्सिल निकाल दिया, लेकिन इसके बाद पति को लंबे समय तक गले में सूखापन और खाना निगलने में दिक्कत होने लगी, क्योंकि टॉन्सिल का काम होता है खाना खाते समय भोजन को नाक में जाने से रोकना और लार बनाकर गले को नम रखना। कुछ हफ्ते पहले पत्नी की आंख में एक मक्खी टकरा गई थी। उस वक्त उसने ध्यान नहीं दिया, लेकिन वो मक्खी असल में परजीवी से संक्रमित थी। कुछ हफ्तों बाद उसकी आंख में असहनीय खुजली होने लगी और आंख से कीड़े जैसी चीजें निकलने लगी। हालांकि जब वह अस्पताल गई और आंख की सफाई करवाई तो जल्दी ही उसकी सेहत ठीक हो गई।